मैंने कुछ नहीं करा, बता मैंने करा कुछ? मेरी गलती है? आपने ब्रेक मारी आगे की, इसलिए हमारी। और बोलने का तरीका देख इसका, क्या भाई, ढंग से तो बोल कम से कम। मेरे भाई यहाँ कैमरा लगा हुआ है, चूतिया नहीं हुआ है, ठीक है? इसमें मारी तूने है, अपनी गलती मान, पहली बात तो ये है। नहीं तो जाने नहीं दूंगा, ना चाबी मिलेगी। बुला ले जिसको बुलाना भाई, बुला ले भाई, बुला ले। मैं तो साइड में ही लगा रखी है मैंने। मेरी बाइक करवा के दे भाई, क्लच व्लच तोड़ दिया सारा तूने 1 मिनट में। हद हो गई यार तुम्हारी। भैया आप बताओ, आपने देखा किसकी गलती है? पीछे से मारी यार इसने आगे। हाँ जी, तो कह रहा हूँ गलती इनकी है, मेरी थोड़ी है यार। 3-3 तुम चला रहे हो, हेलमेट कहाँ है तुम्हारे ये बताओ? तेरा मास्क कहाँ है ये बता? पहले तो मास्क के 2000 रुपए निकालो। मास्क कहाँ है तुम्हारे?